Hey everyone, I'm back with another lecture from Computer Organization and Architecture series of Easy Engineering classes. ठीक है? So, आज के लेक्चर में हम basics of cache memory organization start करेंगे. Basically, it would be a lecture about how cache memory is organized, what are the basics that you would require to study the mapping, the three different kinds of mapping that is present or that can be present in a cache. ठीक है? Upcoming lectures में हम detail में पढ़ेंगे different types of mapping schemes. So, उनको पढ़ने से पहले मुझे लगा कि आपको कुछ particular basics जानने बहुत जरूरी है related to cache and its interaction with the memory. So, what are the terminologies? What is the standard and how we'll proceed? I'll let you know in this lecture. ठीक है? So, I would say this lecture is a prerequisite for few upcoming lectures and it would be great if you watch till the end. So let's get started. Alright. So first of all, जो सबसे important बात आपको पता होनी चाहिए वो है कि जब मैं CPU, cache और memory के बारे में बात करती हूँ और exchange of data के बारे में बात करती हूँ, so किस unit में data exchange होता है वो पता होना बहुत जरूरी है. So ऐसा नहीं है कि memory और cache में words के form में transfer होता है data और CPU और cache में blocks के form में. No, one convention that you have to remember is that CPU और cache कभी भी अगर data exchange करेंगे, it will always be in the form of words. So, data is always exchanged in the form of words between CPU and cache. But when there is an exchange of data between cache and main memory, it will always be in the form of blocks. So, cache or main memory words se deal nahi karte. Agar koi bhi data exchange karna hai, to blocks ke form mein kiya jayega. Now, what is a block? A block is a collection of multiple words. Word kya hota hai? Maine starting of this lecture series mein aapko explain kiya tha. See, kuch books एक वर्ड को एक बाइट की तरह ट्रीट करती हैं या इक्वेट करती हैं. कुछ बुक्स इट ट्रीट करती हैं वन वर्ड इक्वल टू टू बाइट्स और फोर बाइट्स और व्हाटएवर. लेकिन मैं जो कन्वेंशन इस फॉलो करूंगी इस सीरीज में एंड दैट इज द मोस्ट जनरल कन्वेंशन दैट विल बी एप्लीकेबल नो मैटर क्या रिलेशन है वर्ड और ब्लॉक्स के बीच में. सी, या वर्ड और बाइट्स के बीच में मैं जब भी एक वर्ड कहती हूं, one word is equal to one memory location. Alright. So, whenever I draw a memory or a cache and I say that it has multiple locations, each location corresponds to one word. जब भी CPU एक word request करता है या एक instruction request करता है, it is either composing multiple location या फिर वो particular instruction मल्टीपल लोकेशन स्पैन कर सकती है. उस केस में वो मल्टीपल वर्ड्स के थ्रू प्रेजेंट होगी या मल्टीपल वर्ड्स में प्रेजेंट होगी. एक वर्ड एक बाइट भी हो सकता है, एक वर्ड दो बाइट्स भी हो सकते हैं, चार बाइट्स भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द आर्किटेक्चर. लेकिन एक पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन को मैं एक वर्ड ट्रीट करती हूँ. ठीक है? सो वन व्हेन आई से सीपीयू आस्क्स फॉर सम डेटा, देन I mean that it requests a particular word from the memory. अगर वो word cache में मिल जाता है, so directly cache वो word return करती है CPU को. अगर वो word cache में नहीं present, cache miss होता है, तो blocks के form में वो word cache में लिखा जाता है और फिर word जो particular word specified word CPU ने request किया था, वो CPU को return किया जाता है. ठीक है? So, this is how the basic interchange happens in terms of unit. तो जब भी main memory से हमें cache में कोई data लाना है, तो हम blocks की form में लाते हैं. और blocks की form में, यानि एक collection of words की form में ला सकते हैं. A block can have multiple, it has multiple words and how many words it will have, it again depends upon the architecture, how the system has been implemented. ठीक है? So, मेन मेमोरी से ब्लॉक के फॉर्म में ही क्यों डेटा लाया जाता है कैशे में? क्योंकि लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस. सो
What is locality of reference? Locality of reference is the principle कि अगर CPU ने एक particular word को access किया है, तो उसके corresponding, उसके ऊपर, उसके नीचे वाले words भी, आसपास के words भी जो उस particular requested word के next space में present है या next memory location में present है, वो भी future में CPU reference कर सकता है. So अगर particular ये पर्टिकुलर वर्ड रिक्वेस्ट किया है सीपीयू ने मेमोरी से, सो लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस प्रिंसिपल क्या कहता है कि प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है कि इस पर्टिकुलर वर्ड के आसपास के वर्ड्स भी रेफर करेगा सीपीयू नियर फ्यूचर में, और इसीलिए हम पूरा का पूरा ब्लॉक ही पिक करके कैशे में डाल देते हैं ताकि हर वर्ड के लिए हमें एक एक ट्रांसफर ना करना पड़े. ठीक है. Now the second concept that you must know from this diagram is जरूरी नहीं है कैशे एक सिंगल यूनिट की तरह प्रेजेंट हो. हायरार्की ऑफ कैशे मेमोरी भी प्रेजेंट हो सकती है. सो लेट मी राइट दीज डाउन. एंड दिस इज मेन मेमोरी. MM इज मेन मेमोरी. दिस इज L1 कैशे. This is the fastest. This is L2 cache. And this is L3 or level 3 cache. See, अब cache hierarchy क्या होती है? Cache hierarchy मतलब हम CPU और main memory के बीच में एक single cache unit या single cache memory को place करने की बजाय multiple cache memory, multiple levels of cache place करते हैं, ताकि अगर एक particular cache में हमें डेटा नहीं मिला, सो उससे थोड़ी स्लोअर वर्जन ऑफ कैशे में या थोड़ी कम स्पीड वाली कैशे में हम डेटा फाइंड करेंगे या सर्च करेंगे. देन अगर उसमें भी नहीं मिला, देन वील गो टू द लास्ट लेवल ऑफ कैशे विच इज लेवल 3 कैशे. एंड अगर इन द वर्स्ट केस यहां भी नहीं है डेटा, वील गो टू द मेन मेमोरी. सो इट इज नॉट जनरली सीन की लेवल 3 कैशे से हायरार्की और भी ज्यादा बड़ी होती है. लेवल 3 तक ही कैशे हायरार्की इम्प्लीमेंटेड होती है. सो वन थिंग यू मस्ट रिमेम्बर दैट दिस फर्स्ट लेवल कैशे इज फास्टेस्ट, दिस इज अ लिटिल स्लोअर एंड दिस इज द स्लोएस्ट. ठीक है. या फिर आप ये भी कह सकते हैं स्लोएस्ट, स्लोअर. And saying this slow would won't be right, but in comparative terms it would be fine. So first level cache को access करना सबसे quick है. उसके बाद cache second level cache third level cache से faster है, main memory से faster है, but L1 level 1 cache से slower है, and so on and so forth. So this is hierarchy of cache memory. All right. इसके बाद हम दो ऐसे टर्म्स पे आते हैं जो कि बहुत यूज होंगे अपकमिंग लेक्चर्स में. वन इज ब्लॉक एंड अदर इज लाइन. सी, ब्लॉक मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है. ब्लॉक इज नथिंग बट अ कलेक्शन और अ सेट ऑफ वर्ड्स दैट इज प्रेजेंट इन द मेन मेमोरी. अब सेम चीज को या सेम कॉन्सेप्ट को अगर हम कैशे मेमोरी में अप्लाई करेंगे, सो ब्लॉक कहने की बजाय हम लाइन कहेंगे. ठीक है. सो मेन मेमोरी में अगर एक सेट ऑफ वर्ड्स को मुझे रेफर करना है, तो उसे मैं ब्लॉक कहती हूं. और अगर कैशे मेमोरी में या कैश मेमोरी में, हाउएवर यू प्रोनाउंस इट, उसमें अगर आपको एक सेट ऑफ वर्ड्स को रेफर करना है, सो दैट आई कॉल अ लाइन. ओके. सो कैश में मल्टीपल लाइन्स होती हैं, हर लाइन में मल्टीपल वर्ड्स स्टोर्ड होते हैं. और सिमिलरली मेन मेमोरी में मल्टीपल ब्लॉक्स होते हैं, हर ब्लॉक में मल्टीपल वर्ड्स होते हैं, लेकिन साइज ऑफ ईच ब्लॉक विद इन द मेन मेमोरी रिमेन्स द सेम. ठीक है. ऐसा नहीं है कोई ब्लॉक का साइज बड़ा है एज कंपेयर टू अदर ब्लॉक्स या कोई ब्लॉक छोटा है. सिमिलरली ईच लाइन विद इन द कैशे और कॉल्ड द कैश लाइन हैज द सेम विड्थ और हैज द सेम साइज. ठीक है. एक लाइन में जितने वर्ड्स प्रेजेंट है वो कॉमन होंगे सब लाइंस के लिए. ऑल्सो द लेंथ ऑफ द ब्लॉक एज वेल एज द लाइन इज द सेम. सो व्हाट आई मीन बाय लेंथ, एक मेमोरी ब्लॉक में, व्हेन आई से मेमोरी ब्लॉक आई एम एक्चुअली रेफरिंग टू द मेन मेमोरी ब्लॉक. ठीक है. एक मेन मेमोरी ब्लॉक में
जितने वर्ड्स प्रेजेंट होते हैं सेम नंबर ऑफ वर्ड्स प्रेजेंट होते हैं एक कैशे लाइन में. सो जस्ट टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन द टर्म्स सो दैट हम ब्लॉक कैशे के ब्लॉक में और मेन मेमोरी के ब्लॉक में कंफ्यूज ना हो जाए, दैट इज व्हाई द ब्लॉक ऑफ कैशे, ईच ब्लॉक ऑफ कैशे इज टर्म्ड एज अ लाइन. ठीक है. सो ये दो टर्म्स आपको बहुत क्लियरली डिफ्रेंशिएट होने चाहिए, मतलब आपको बहुत क्लियरली समझ आने चाहिए ताकि आप अपकमिंग लेक्चर्स में कंफ्यूज ना हो. बिकॉज ऑल वी विल बी डूइंग इन अपकमिंग लेक्चर्स इज कैलकुलेटिंग द नंबर ऑफ ब्लॉक्स मैप्ड टू वन लाइन एंड नंबर ऑफ लाइन्स प्रेजेंट इन अ कैश एंड अ लॉट ऑफ स्टफ. ओके ओके. सो आई हैव ड्रॉन अ स्मॉल डायग्राम टू शो यू व्हाट आई मीन बाय ब्लॉक एंड लाइन. आपको आई गेस समझ आ ही गया होगा, बट स्टिल इफ आई से दैट दिस इज माय मेन मेमोरी and this is my cache. I have deliberately shown cache to be smaller than main memory because cache hamesha choti hi hoti hai in size as compared to main memory. So hamare paas main memory, complete main memory blocks mein divided hoti hai. The point that I have written here means ki aisa koi word nahi hoga jo kisi block ka part nahi hoga. Basically total number of locations ya total number of words present in the main memory will always be a multiple of the total of the block size. ठीक है. So what do I mean here is अगर मैंने एक block में तीन words accumulate करे हैं या फिर एक block का size है equal to three words, तो मेरा total memory का size will be a multiple of three, ताकि हर word किसी ना किसी block का part हो as well as sub blocks की लेंथ सेम हो, यानी सब ब्लॉक्स में हर ब्लॉक में सेम नंबर ऑफ वर्ड्स आए. ठीक है. सो द टोटल लोकेशंस दैट आई हैव हियर इज 12. सो आई हैव फोर ब्लॉक्स ईच हैविंग थ्री लोकेशंस या थ्री वर्ड्स ईच. सो दिस इज ब्लॉक वन, दिस इज ब्लॉक टू, दिस इज ब्लॉक थ्री. ठीक है. हर ब्लॉक का साइज सेम है और हर वर्ड किसी ना किसी ब्लॉक में लाई कर रहा है. एंड सेम फॉर कैश, कैशे में भी हर ब्लॉक का साइज सेम होगा. सो ये सेकंड ब्लॉक है, ये फर्स्ट ब्लॉक है, दोनों में तीन लोकेशंस है. और यहां पे भी मैंने तीन लोकेशंस क्यों डाली है या तीन वर्ड्स ही क्यों डाले हैं, क्योंकि नंबर ऑफ वर्ड्स इन अ मेमोरी ब्लॉक इज सेम एज नंबर ऑफ वर्ड्स इन द कैशे लाइन. सो इट इज नॉट एक्चुअली अ कैशे ब्लॉक, इट इज अ कैशे लाइन. दिस इज वन कैशे लाइन, दिस इज वन कैशे लाइन, दिस इज वन memory block, another memory block, another memory block. So four memory blocks and two cache lines have of the same size. ठीक है. And similarly, this is the first cache line, this is the second cache line. Okay, so दोनों ही cases में the total number of locations that are present in either main memory or in cache memory are a multiple of the block size or the line size. ठीक है. इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसको मैं इंट्रोड्यूस करना चाहती हूं इस लेक्चर में होता है, वो है मैपिंग ऑफ कैशे लोकेशंस टू मेन मेमोरी. सी, मेन मेमोरी का साइज बहुत बड़ा होता है एज कंपेयर्ड टू कैशे. ठीक है. सो एक मैकेनिज्म हमें चाहिए ताकि हम मेन मेमोरी के ब्लॉक्स को कैशे लाइंस पे मैप कर सके. मतलब यहाँ पे चार ब्लॉक्स हैं, यहाँ पे दो ही कैशे लाइंस हैं, तो कोई ना कोई फिक्स्ड रूल तो होने चाहिए ना, ताकि कोई कोलिजन या ना हो या कोई कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा ब्लॉक कौन सी कैशे लाइन पे आ सकता है और अगर कोई ब्लॉक नहीं प्रेजेंट तो कौन से वाले ब्लॉक को किस कैशे लाइन पे आना है, और अगर कोई ब्लॉक प्रेजेंट है न्यू ब्लॉक को आना है तो वो कौन सी वाली कैशे लाइन के कंटेंट्स को रिमूव करके नए कंटेंट्स को ओवरराइट करे. सो देयर हैज टू बी प्री डिफाइंड रूल्स फॉर मैपिंग द कंटेंट्स ऑफ कैशे टू मेन मेमोरी एंड स्पेसिफिकली फॉर मैपिंग मेन मेमोरी ब्लॉक्स टू कैशे लाइंस. सी, मैंने आपको ये तो बताया कि साइज ऑफ ईच मेन मेमोरी ब्लॉक इज सेम एज द साइज ऑफ ईच कैशे लाइन, बट ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब हम मेन मेमोरी से ब्लॉक उठा के लाएंगे और एक कैशे लाइन पे प्लेस करेंगे, हम चाहते हैं कि एक कंप्लीट मेमोरी ब्लॉक, एक
कंप्लीट कैशे लाइन को ऑक्यूपाई कर ले. सो देयर नीड नॉट बी एनी एक्स्ट्रा वर्ड्स और देयर नीड नॉट बी एनी फ्यूअर वर्ड्स. ठीक है, मतलब इसका साइज और इसका साइज अगर सेम होगा तो हमें डायरेक्टली कंटेंट्स को राइट करने में प्रॉब्लम नहीं होगी कोई. ठीक है, अब इन इस प्रोसेस को करने के लिए कैशे पे मेन मेमोरी के ब्लॉक्स को लिखने के लिए व्हेनेवर देयर इज अ कैशे मिस तो क्या क्या टेक्निक्स होती है. पहली टेक्निक है डायरेक्ट मैपिंग, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे. दूसरी टेक्निक होती है एसोसिएटिव मैपिंग. एंड थर्ड एंड फाइनल टेक्निक इज सेट एसोसिएटिव मैपिंग. इन तीनों टेक्निक्स को डिटेल में हम समझेंगे क्योंकि ये थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है. क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं इस पे और इन्हीं में ज्यादातर स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं. बट आई विल ट्राई माई बेस्ट टू एक्सप्लेन यू ईच ऑफ देम क्लियरली एज पॉसिबल. कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे ताकि आपको कॉन्सेप्ट के साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व करने में भी कोई प्रॉब्लम ना हो. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर. आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गए होंगे. प्लीज हमें बताइए कि और कौन से टॉपिक्स आप पढ़ना चाहेंगे COA के लेक्चर सीरीज में. फीडबैक दीजिए अपना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को बताइए इस चैनल के बारे में अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा. And thank you for watching. Stay tuned. Good luck.